बैक माय यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानकारी देने जा रहे हैं कि प्रायः करके लोगों को खांसी और सर्दी से काफ़ी परेशान रहते हैं। तो दोस्तों, आज के हमारे वीडियो जो रहेगा वो खांसी सर्दी जुकाम के ही बारे में रहेगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि दोस्तों जैसे कि हमें खांसी हो जाता है और काफ़ी लंबे समय तक वह खांसी नहीं जाता है। मार्केट के जो सिरप है, मेडिकल के जो सिरप है, उसको पीने के बाद भी वो खांसी नहीं जाता है और काफ़ी हद तक काफ़ी गहरे खांसी हो जाता है। जैसे कि जिसको बोला जाता है दमा हो जाता है, दमा हो जाता है, जुकाम हो जाते हैं। और जो टीबी के पेशेंट हैं उसके लिए भी यह दवाई काफ़ी हद तक लाभदायक है, जो टीबी के मरीज हैं उसके लिए। तो दोस्तों, हमारे वीडियो को पूरा देखिए और स्किप ना करिए, तो आपको पूरा प्रॉपर जानकारी मिलता रहेगा। तो दोस्तों, आप जानना चाहेंगे कि जो टीबी, दमा, श्वास के जो व्यक्ति है, ग्रसित व्यक्ति है, जो टीबी, दमा और श्वास से, तो उसके लिए यह वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो दोस्तों, हमारे वीडियो के माध्यम से आपको पता चलेगा कि घरेलू उपचार से ही हम इतने सारे परेशानियों से निपट कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको आसानी से मिले। तो दोस्तों, हम जानकारी देना चाहेंगे कि जो टीबी है, दमा है, श्वास है, खांसी है, इससे बचना चाहते हैं आप, तो आपको क्या करना है, अपने घर में ही आपको अदरक ले आना है मार्केट से। अदरक को अच्छी तरीके से धो लीजिए और धोने के बाद उस अदरक को अच्छे से कूट दीजिए और कूटने के बाद उस अदरक का रस को निचोड़ लीजिए। या तो जिसके घर में मिक्सी ग्राइंडर का सुविधा है वह मिक्सी ग्राइंडर से भी उस अदरक को वो कर सकते हैं, ग्राइंड कर सकते हैं। और ग्राइंड करने के बाद उसको एक सूती के कपड़े से या तो जो चाय की छन्नी होता है उसके माध्यम से आप उसके रस को अच्छे से निचोड़ लीजिए। निचोड़ने के बाद जैसे उसके रस निकल जाते हैं, उसके रस को एक गिलास में रख दीजिए, एक पात्र में, जो भी है जैसा भी रख दीजिए। रखने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, 250 ml का आपको रस निकालना है अदरक का। या तो 100 ग्राम रस निकाल ले सकते हैं, जैसे आपकी सुविधा जैसे बने। जैसे 100 ग्राम रस आप निकाल लिए एक अदरक का। रस निकालने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, काली मिर्च लेना है। 4-5 काली मिर्च को कूट के उसमें डाल देना है। और डालने के बाद दोस्तों आपको और उसमें उपयोग करना है, जैसे कि शहद है। आपको शहद ले आना है 5 ml और शहद को उसमें मिक्स कर देना है। जैसे 10 ml आपने ले लिया अदरक के रस, 5 ml या 4 ml आप शहद मिला सकते हैं मार्केट से खरीद के, और उसको अच्छे से आपस में मिलने दीजिए या एक बोतल में भर के उसको अच्छे से हिलाइए ताकि वह पूरा आपस में घुल जाए। जैसे वह घुल जाता है तो दोस्तों आपके जो आयुर्वेदिक सिरप है वह तैयार हो जाता है और आप उस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। जैसे आप उसका उपयोग करेंगे तो आपको पहले 5 ml पीना है, छोटे बच्चे हैं तो कम मात्रा में पिलाना है, और उसको दिन में आप 2 या 3 बार यूज कर सकते हैं। जैसे ये हर व्यक्ति के लिए उपयोगशील है दोस्तों, और यह 100% कारागार उपाय है। इससे 100% खांसी चला जाता है, कफ चला जाता है, कफ गल के गिर जाते हैं। और उसके बाद दोस्तों जो दमा के पेशेंट है, श्वास के पेशेंट है, उसके लिए यह बहुत ही रामबाण दवाई है। आप इसका उपयोग करिए, आपको निश्चित तौर में लाभ मिलेगा। और हाँ दोस्तों, हमारे वीडियो आपको कैसा लगे, हमारे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो आपको आसानी से मिले।
दोस्तों इस वीडियो को आपको फैमिली फ्रेंड को शेयर करिए ताकि उसका भी हेल्प हो सके। दोस्तों यह रहा हमारे वीडियो के माध्यम से, और आपको यकीन नहीं होता तो आप इस दवाई का उपयोग करके देखिए, आपको निश्चित तौर में आपको यह लाभ आसानी से मिलेंगे। जो मार्केट के सिरप में दवाई में जो ताकत नहीं है वह इसके माध्यम से 100% आपके आयुर्वेदिक दवा के माध्यम से आपकी बीमारी का इलाज हो जाएगा, और दोस्तों आप देखते ही रह जाएंगे। तो दोस्तों कैसा रहा हमारा वीडियो कमेंट करके बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय